आपने बॉलीवुड और हॉलीवुड की कई फिल्मों में यूरोप की खूबसूरती ज़रूर देखी होगी। यूरोप के शहर और गांव पूरी तरह विकसित हैं और वहां इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत आधुनिक है। आपने कभी यूरोप को बाढ़ में डूबने की कल्पना भी नहीं की होगी। फिलहाल फ्रांस, इंग्लैंड, नीदरलैंड और जर्मनी में 2 सप्ताह से अधिक समय से भारी बारिश हो रही है, जिससे कई क्षेत्रों में नदियां उफान पर हैं, घरों में पानी भर गया है और लोगों को जगह खाली करने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। आपने ज्योग्राफी में भी पढ़ा होगा कि यूरोप की जलवायु आमतौर पर समशीतोष्ण है और अक्टूबर से मार्च तक यहाँ बारिश अक्सर होती है। विशेषज्ञों का कहना है कि ग्लोबल वार्मिंग, समुद्र के बढ़ते स्तर और बाढ़ रक्षा प्रणालियों का पुराना होना जैसे फैक्टर्स के कारण यूरोप आज बाढ़ में डूब रहा है। यहाँ 3 फैक्टर्स काम कर रहे हैं। पहला है बढ़ता वैश्विक तापमान, दूसरा समुद्र के स्तर में वृद्धि और तीसरा पुरानी बाढ़ सुरक्षा प्रणालियां।